अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई। सैमसंग नोट 20 अल्ट्रा है, बैक ग्लास क्रैक है, पीटीए अप्रूव है, डबल सिम ठीक हो गया भाई। और हल्का सा ये शेड है, इसकी मैं आपको मेमोरी भी चेक करवा देता हूँ कितनी है। 12 GB 128 GB डबल सिम पीटीए अप्रूव। अपने भाइयों को दे दूंगा सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 रुपये की बाजार है। अपने भाइयों को दे दूंगा सिर्फ और सिर्फ कितने में, 75,000 रुपये में ले लो यार। 75,000 में दे दूंगा अपने भाइयों को पीटीए अप्रूव। बैक पे पन्नी भी लगवा दूंगा।